हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम S10 लाइट जो कि रिलायंस मॉल से खरीदने जा रहे हैं और उसकी अनबॉक्सिंग वहाँ ही करेंगे। ये मुझे 8 GB रैम और 512 स्टोरेज के साथ मिल रहा है 42,000 की रेंज में। तो चलिए दोस्तों, रिलायंस मॉल से पहले उसे खरीदेंगे और वहाँ ही उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो फाइनली हम रिलायंस मॉल में पहुंच चुके हैं गाइज। हम गाड़ी पार्क करने लगे हैं और चलिए अंदर चलते हैं फिर। ये अपने मनीष भाजी ਤੁਹਾਨੂੰ S10 ਲਾਈਟ ਦੀ ਅਨਬਾਕਸਿੰਗ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਗੇ। It's not a game, it's a rich thing. तो फाइनली S10 हमारे हाथ में आ चुका है गाइस। सो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें प्लीज़।